الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق. بزرگان محترم، برادران عزیز اور میری سلامی بہنیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے کہ آج کی یہ تقریب ویسٹ چیسٹر مسلم سینٹر نیو یارک کے زیر اہتمام جس نسبت سے قائم کی گئی ہے، وہ نسبت شب برات کے حوالے سے بخشش اور مغفرت کی نسبت ہے. بخشش اور مغفرت کی نسبت وہ مبارک نسبت ہے کہ دین الہی کی تمام عبادات کا نچوڑ اور انبیاء اکرام علیہم السلام کی دعوت و تبلیغ کا خلاصہ ہے. انبیاء اکرام علیہم السلام کے آنے کا مقصد یہی تھا کہ لوگوں کو گناہ اور معصیت سے بچائیں، اور اگر مبتلا ہو جائیں تو ان کی بخشش اور معافی کا سامان کر دیں. اس لیے کہ بخشش اور مغفرت کا تعلق انسان ہی کے ساتھ ہے، کوئی انسان اور جنات مکلف مخلوق ہیں، ان سے معصیت بھی صادر ہوتی ہے، ان سے اطاعت بھی صادر ہوتی ہے. ورنہ ملائکہ تو اطاعت کے بندے ہیں، وہاں بخشش کا کوئی سوال نہیں ہے. حیوانات طبیعت کی مخلوق ہے، وہاں بخشش اور مغفرت کے کوئی معنی نہیں ہے. ہاں انسان ہی ہے وہ کہ جس کے اندر قدوسیت بھی پائی جاتی ہے، جس کے اندر بہیمیت بھی پائی جاتی ہے. قدوسیت پر قدم رکھتا ہے تو رشک ملائکہ بن جاتا ہے، اور جب بہیمیت پر اترتا ہے تو شیاطین بھی پناہ مانگنے لگتے ہیں. تو اس انسان ہی کے ساتھ بخشش اور مغفرت کا تعلق ہے. جب اس سے گناہ صادر ہوتے ہیں تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی بخشش اور مغفرت کے سامان کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے جو عبادات بندوں پر لاگو کی ہیں، ان عبادات کے لاگو کرنے کا فلسفہ کیا ہے؟ کیا اللہ تبارک و تعالی کو ملائکہ کے علاوہ اور عابدین چاہیے تھے؟ مزید عبادت کرنے والے، پوجنے والے لوگ چاہیے تھے؟ یا شب و روز عبادت کرنے والی کوئی مخلوق مطلوب تھی؟ تو اگر یہی مقصود تھا تو ملائکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت اچھی عبادت کرتے ہیں. ان کی عبادت ایسے ہے جیسے ہم سانس لیتے ہیں، وہ عبادت کرتے کرتے تھکتے نہیں ہیں. جس طرح ہم سانس لیتے لیتے تھکتے نہیں ہیں، ہم دیکھتے دیکھتے تھک جاتے ہیں، سنتے سنتے تھک جاتے ہیں، بولتے بولتے تھک جاتے ہیں، چلتے چلتے تھک جاتے ہیں،
सोचते सोचते थक जाते हैं लेकिन सांस लेते लेते कभी नहीं थकते। कभी ऐसा नहीं हुआ कि आपने सोचा यार 15 घंटे से सांस ले रहा हूं, जरा आधा घंटा मैं सांस ले लेता, और अगर ऐसी कोई हरकत करेगा तो फिर दोबारा कभी सांस ले नहीं सकेगा। तो मलाइका के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने इबादत को ऐसे ही बना दिया है कि जैसे सांस लेते हैं वो थकते नहीं। तो इस कदर आबदीन अल्लाह के पास मौजूद थे तो फिर इंसानों को इबादत का मुकल्लफ क्यों किया, इबादत के जाते से इंसानों पर क्यों चलाए हैं। तो इस रुकते पर मुख्तसर बात करना चाहता हूं, तफसीली गुफ्तगू का मौका नहीं है, क्योंकि जाहिर है कि आज की रात बख्शिश की रात है, मगफरत की रात है। और आप देखते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला किसी भी महीने की फजीलत और मनकबत उसकी रातों से करते हैं। रजब की फजीलत और मनकबत शब मेराज से कर दी, एक रात ऐसी रख दी जिसकी वजह से पूरे महीने को फजीलत मिल गई, और अल्लाह तबारक व ताला ने उस महीने को अपना महीना कह दिया कि ये अल्लाह का महीना है। शाबान के अंदर शब बारात रख दी, उस एक रात की वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने पूरे शाबान के महीने को फजीलत और मरतबत दे दी, और रसूलुल्लाह ने कह दिया कि ये मेरा महीना है। और रमजान के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने एक रात रख दी लैलतुल कदर, उस रात की वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने पूरे महीने को फजीलत अता फरमा दी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि ये मेरी उम्मत का महीना है। इसलिए हदीस में आप दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान, ए अल्लाह हमारे रजब और शाबान में बरकत नाजिल कर दीजिए, व बल्लिगना रमजान, हमें रमजान तक पहुंचा दीजिए। तो गोया के बरकत रजब और शाबान में तो मांगी है, रमजान में बरकत मांगी नहीं है, रमजान तक बस पहुंचना मांगा है। इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि रजब और शाबान में अगर तुम मांगोगे तो बरकत अता होगी, लेकिन रमजान में तुम्हें मांगने की भी जरूरत नहीं, रहमत और बरकत की बारिशें खुद ब खुद होती रहेंगी। बस पहुंच जाए रमजान का महीना, बस जैसे महीना आएगा तो पहला अशर रहमत की बारिश का, दूसरा अशर मगफरत का, तीसरा अशर इश्क़ मिन्नार जहन्नुम से बरी होने के परवाने जारी हो जाते हैं। तो इंसान को अल्लाह तबारक व ताला ने जो इबादात इस पर लागू किए हैं, और आप इन सब रातों के अंदर देखते हैं कि इसमें बख्शिश के फैसले हो रहे हैं, बख्शिश के परवाने जारी हो रहे हैं, मगफरत के फैसले हो रहे हैं, आखिर बात क्या है। बात असल यह है कि इबादात जितनी अल्लाह तबारक व ताला ने इंसानों पर फर्ज की हैं, नमाज का हुक्म है, ज़कात का हुक्म है, रोजे का हुक्म है, हज का हुक्म है, इन तमाम इबादात से मकसूद एक ही चीज है, और वो ये कि इंसानों को अल्लाह तबारक व ताला गुनाहों से बचाना चाहता है, कि इन इबादात की वजह से इंसान गुनाहों से बचे, और अगर मुबतला हो जाए तो गुनाहों की बख्शिश तलब कर लें। बस ये मतलूब है इन इबादात से, इसलिए कि इंसान बहुत बाज दफा ऐसे गुनाह के अंदर मुबतला होता है जिसका उसको इल्म ही नहीं होता, और अगर इल्म होता तो उसकी परवाह नहीं होती। इसलिए अंबिया किराम अलैहिस्सलाम जब दावत लाते हैं तो उसके दो उसूल होते हैं, एक तालीम, दूसरा तरबियत। तालीम के जरिए से अंबिया किराम अलैहिस्सलाम उन गुनाहों की निशानदेही करते हैं जिसका इंसानों को इल्म नहीं है, वो शिर्क को शिर्क नहीं समझते, वो मासिद को मासिद नहीं समझते, उनको इल्म नहीं। तो ये तालीम के जरिए से अंबिया किराम अलैहिस्सलाम उनको ये इल्म देते हैं कि ये गुनाह है, ये शिर्क है, ये मासियत है, और तरबियत के जरिए से अंबिया किराम उन गुनाहों की इस्लाह करते हैं कि जिसका इल्म तो है, इत्तला तो है, लेकिन परवाह नहीं है। तो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम तरबियत के जरिए से उसकी परवाह दिलाते हैं और इंसानों को गुनाहों से पाक करते हैं। चुनांचे नमाज को देख लीजिए, नमाज की हकीकत यह है कि गुनाहों से बचाती है, इन सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, कि बेशक नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है। तो बुनियादी उसकी असास ही नमाज की है कि इंसान को गुनाहों से रोकती है। और हदीस में फरमाया कि मेरे साहबा, कि अगर किसी के घर के सामने नहर बहती हो और वो 5 वक्त उसके अंदर डुबकियां लगाता गुसल करता हो, क्या उसके बदन पर मैल बाकी रहेगा? तो साहबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, मैल का सवाल ही नहीं है, वो शफाफ बदन हो जाएगा, कोई मैल नहीं रहेगा। फरमाया बिल्कुल इसी तरीके से जो 5 वक्त की नमाज अदा कर लेगा उसकी रूह पर भी किसी किस्म की मासियत और गुनाह का कोई शैबा नहीं रहेगा। अब देखिए नमाज का नफा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बता रहे हैं कि गुनाह माफ करती है, गुनाहों से इंसानों को पाक करती है।
तो इबादत से मतलूब ही असल में है कि इंसान को गुनाहों से पाक किया जाए। और इसी पर मुख्तार लिखा उलमा ने कि पांच नमाजों की फर्जियत की वजह भी यही है कि इंसान दुनिया में पांच ही तरह के गुनाह करता है, पांच के बाद छठी किस्म का कोई गुनाह नहीं है दुनिया में। इसलिए कि इंसान के हवास से खमसा जहरा पांच हैं, कुव्वत बासरा है आंख का गुनाह करता है, कुव्वत सामने है कान का गुनाह करता है, कुव्वत शामा है जो सूंघने का गुनाह करता है, कुव्वत जायका है जबान का गुनाह करता है, कुव्वत लामसा है हाथ पैर में छूने का गुनाह करता है। पांच ही तरह के वो गुनाह करता है। और पांच नमाजें जब वो अदा करता है तो एक नमाज की अदायगी के वक्त में वो एक तरह के गुनाह उसके माफ हो जाते हैं, दूसरी नमाज जब अदा करता है तो दूसरी तरह के गुनाह माफ हो जाते हैं, यहां तक कि जब ईशा की नमाज पढ़ के फारिग होता है तो उसके दिन भर के सारे गुनाह उसके रूह से पाक हो जाते हैं और पाक रूह के साथ वो अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के पास उसकी रूह रात गुजारती है। इसलिए पांच नमाजों को, और अगर आपने तीन पढ़ ली तो इसका मतलब दो तरह के गुनाह बाकी हैं, एक पढ़ ली तो चार तरह के गुनाह बाकी हैं। तो नमाज की हकीकत यह है कि इंसान को गुनाहों से पाक करती है। फिर जकात को ले लीजिए, जकात का ताल्लुक माल से है और आप जानते हैं कि गुनाह की बुनियाद माल से शुरू होती है। अगर इंसान के माल दौलत है उस माल के जरिए से इंसान गुनाह के असबाब मुहैया करता है, उसके जरिए से गुनाह की तरफ आगे बढ़ता है। और अल्लाह तबारक व तआला सदकात और जकात के जरिए से अपने गजब को ठंडा कर देते हैं। तो गजब किस बात पर है? गजब मासियत और गुनाह पर तो है। जब इंसान अल्लाह के रास्ते में माल को खर्च करता है तो अल्लाह तबारक व तआला का गजब ठंडा हो जाता है। मतलब ये कि अल्लाह तबारक व तआला उसके इन्फाक फी सबीलिल्लाह की वजह से उसके गुनाहों को माफ कर देते हैं। इसलिए जकात का हुक्म दिया। फिर रोजे का हुक्म, रोजे के जरिए से नफ्स को कूटा जाता है, नफ्स की सरकोबी की जाती है। इसलिए कि दूसरा जरिया गुनाह का नफ्स है। माल के जरिए से सारे जाहिरी असबाब इंसान मुहैया करता है और नफ्स के जरिए से इंसान जाहिर है कि शैतान के साथ मिलकर उनकी कार्रवाई को मुकम्मल करता है। तो नफ्स की सरकोबी की जाती है रोजे के जरिए से, उसका खाना बंद, उसका पानी बंद, उसकी ख्वाहिशात के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, उसको मुजमहल और कमजोर कर दिया जाता है, वो इस काबिल नहीं कि कोई गुनाह कर सके। और रमजान के महीने को यह फजीलत अता कर दी कि रमजान रमस से है। रमस का माना जला देना। रमजान को रमजान इसलिए कहते हैं कि इसके अंदर गुनाहों को अल्लाह तबारक व तआला जला देते हैं। तो देखिए इसका भी समरा वही निकला कि रोजे के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को जला देते हैं, गुनाहों से इंसान को पाक कर देते हैं। फिर हज का नंबर आ गया। और हज में तो कमाल ही हो गया कि हज में तो अल्लाह तबारक व तआला जाहिरी सारे असबाब, जो लिबास और पोशाक के असबाब, जिन खूबसूरत पोशाकों के जरिए से इंसान गुनाहों की तरफ अट्रैक्ट होता है, गुनाहों की तरफ से अट्रैक्शन पैदा करता है, अल्लाह ने पोशाकें उतार दी, दो चादरें उसके अंसली लपेट दी, एक लुंगी है जिसके ऊपर चादर है, सरों के ताज उतार दिए, सरों के अमामे और टोपियां उतार दी, पाओं के खूबसूरत बूट और जूते उतार दिए, दो पट्टी की चप्पली पहना दी, गोया के इंसान अपने लिबास पोशाक के जरिए से जो गुनाहों की तरफ लोगों को अट्रैक्ट करता है या कशिश जाहिर करता था, अल्लाह ने सारे असबाब आके उसको एक चादर में लपेट के अपने घर को बुला लिया। अब ये सारे असबाब गिरा के जब वहां पहुंचता तो अल्लाह तबारक व तआला इस कदर उसकी कदर करते हैं क्योंकि ये जिंदा जनाजा पर चला जाता है कि अल्लाह ज़बाने हाथ से मैं अहद करता हूं कि जैसे जनाजे की आंख तो है लेकिन वो मासियत नहीं करती, कान तो है लेकिन मासियत नहीं करते, जबान तो है लेकिन गुनाह सादिक नहीं होते, नाक तो है लेकिन गुनाह के सुदूर नहीं, हाथ पैर तो है लेकिन गुनाह का सुदूर नहीं, या अल्लाह आज मैं भी इसी तरीके से जिंदा जनाजा बना चला जाता हूं, मैं तुझसे अहद करता हूं मेरे वजूद से भी कभी कोई गुनाह सादिक नहीं। अब ये जबान हाथ से अहद करके जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला हज का समरा क्या देते हैं कि राजा कयोमिन वलद तुम, इस हाल में अल्लाह वापस लौटाते हैं कि जैसे उसकी मां ने आज जाना है, वह कि उसकी रूह पर कोई गुनाह बाकी नहीं, एक मासूम बच्चे की तरह, बल्कि मासूम बच्चे से ज्यादा मर्तबा मुकाम उसको अता हो जाता है कि मासूम बच्चे के नामा अमाल में अगर कोई गुनाह और मासियत नहीं है तो उसके नामा अमाल में कोई नेकी भी नहीं है, लेकिन हाजी इस हाल में वापस लौटता है कि उसकी नेकियों का नामा अमाल भरा होता है। तो देखो हज का समरा भी गुनाह की माफी निकला। तो मालूम यह हुआ कि जितनी भी इबादत हैं उससे मकसूद अल्लाह तबारक व तआला को यही है कि इंसान गुनाहों से बचे और अगर गुनाह में मुबतला हो जाए तो बख्शिश तलब करके उस गुनाह को माफ करवा दे, यही इसका समरा निकलता है। अब अगर इबादत तो हैं,
गुनाह से बचना नहीं है, नमाज है लेकिन मासियत भी है, रोज़ा है लेकिन मासियत भी है। तो इसलिए तो हदीस में आता है कि ऐसी नमाजें कि जो बेजान नमाजें हैं उनको अल्लाह तबारक व तआला मैले के कपड़े की तरह लपेट के नमाजी के मुंह पे मार देते हैं। ऐसे रोज़ेदार कि जो रोज़ा तो है उसके बावजूद मासियत गुनाह भी है, तो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ उसको भूख और प्यास की मुशक्कत के अलावा कुछ भी नहीं मिला। तो इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज की रात बख्शिश की रात है। जो कोताहियाँ हों उसकी बख्शिश आज तलब करने की, या अल्लाह के न इन इबादतों की हकीकत जो है गुनाहों की माफ़ी, या अल्लाह वो हमें अता कर दे। अगर इन इबादतों के बाद इंसान में ये विल पावर पैदा हो गई कि इंसान गुनाहों से बचने वाला बन गया, उसके अंदर तकवे की शान पैदा होगी, तो समझो कि हमारी नमाजें भी अल्लाह के यहाँ कबूल, हमारे रोज़े भी अल्लाह के कबूल, ज़कातें भी अल्लाह के कबूल, हज भी अल्लाह के यहाँ कबूल है। लेकिन अगर ये कुछ नहीं तो इसका मतलब कि हमारी इबादतों की तस्वीरें तो अल्लाह के यहाँ जा रही हैं, हकीकतें नहीं जा रही, और तस्वीर पर हकीकत का हुक्म नहीं लगता। तस्वीर अगर कागज़ पर पानी की हो तो प्यास बुझती नहीं, अगर तस्वीर आग की कागज़ पर हो तो वो जलाती नहीं, खाने की तस्वीर अगर दीवार पर हो उसे भूख मिटती नहीं। इसका मतलब ये कि अगर इबादतें हमारी जा रही हैं तस्वीरें इसकी हकीकतें नहीं, तो इसका मतलब है कि हम गुनाहों से बच नहीं रहे और तकवे की हकीकत हमें हासिल नहीं हुई। इसलिए आज की रात में ये बख्शिश की रात है और अल्लाह तबारक व तआला से बख्शिश तलब करें। और आज की रात अगर बख्शिश हो गई और गुनाहों से पाक हो गए तो रमज़ान का महीना जैसे ही शुरू होगा तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत के आगोश में हमें ले लेंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। JazakAllah khair, Mufti sahab, without further delay, we would like to request